इंजन इंजन अच्छा इंजन क्योंकि जब तक कहते हैं ना इंजन अगर सही नहीं है तो गाड़ी भी बेकार है। तो अगर मैंने गाड़ी का इंजन चेक कर दिया इंजन तो सही है, तो वैसे ही ये पेट का जो रोग है ये सिर्फ इसी से जाता है कि भाई जैसे पेट साफ हो गया अपना तो ये बॉडी का, और आपके था सिर्फ गैस का दर्द, गैस का दर्द था, तो फ्लश अच्छे हो गए तो कोई दिक्कत ही नहीं भी ऐसी है ना। शुक्र है भगवान का लाख लाख। अब ना मैं जैसे ये मैं ऐसे ये था ना वो वहां पे कोई कोई अकड़ जैसे उठते हैं ना तो यूं लगेगा जैसे ये इतना सा ये इतने से टुकड़े में ये खिंचा हुआ। हां खिंचा हुआ। हां अब आप ना 1 करोड़ हो जाओ, 1 करोड़ एक साइड हो जाएगा वही बनती। हां बस अब है ना ऐसे इस पैर को यूं रखो वो हद हो साहब। उस दिन तो बहुत ज्यादा तकलीफ थी, अब तो शुक्र है भगवान का लाख लाख ढीला बात अब इतना बड़ी अब तो सही अब ये हो जाएगा करवट ले लो। हाँ ये घर पे जाके देखेंगे बोले ऐसे ऐसे चिल्लाते हैं घर में बच्चों को दिखाएंगे ना देखो जी है ये बोले वहां जाके ऐसे ऐसे चिल्ला रहे थे ये याद दो भगवान जी बस ये हाथ है ना सर पे रख लो सर ढीला बिल्कुल कमर है ना आगे बस बोल गया अब आप सीधे हो जाएगा। हाँ ये क्या हल्का सा पूरे पैर की नसों को खोलने के लिए। अच्छा अच्छा अभी भी आपने सवेरे जैसे सो के उठते हैं टॉयलेट बाथरूम करके फ्रेश होने के बाद में 5 दफा या मारू हाँ इस पैर पे इस तरीके से ये पुश करना है 5 बार और इसको सीधा कर दो, फिर इस पैर को यूं इस तरीके से लेट कर या बैठ के नहीं लेट के कर। ये कैसे करेंगे, मुझे करना पड़ेगा? ये आप कर दो मैंने हल्का सा इस तरीके से कर सकते हैं। इससे क्या है नीचे से ऊपर की तक 5 बार करने से पेट के अंदर कहीं भी जैसे आंतों में खिंचाव भारीपन कब्जी नलों में भारीपन न्यूट्रस की सूजन या जैसे कई बार नलों में भारीपन आता है, जैसे कई बार क्या होता है इस बाथरूम वगैरह नहीं कर पाते हैं तो उसकी वजह से भी क्या आंतों में भारीपन आ जाता है। तो ये तो नॉर्मल इंसान भी अगर 5 बार सुबह उठते ही करे तो वैसे ही मतलब गैस्ट्रिक पेट साफ रहेगा। अब मैं दबा अब नहीं हो जाएगा उल्टा दो हाँ अब मैं दबा। अच्छा ये बात है हाँ बोलूंगा आप जी जी आप बोलो। हाँ नहीं अब तो जैसे नॉर्मली अब तो चलना फिरना जो भी अपने काम काज है वो आप स्टार्ट करो ताकि ये जो जकड़ा है ना ये और खत्म हो जाए। बस अब आप जो भी अपना नॉर्मली काम काज है ना कर सकते हैं। अच्छा मुझे फ्लाइट से आना था अपने जगह पर, फ्लाइट से आना था, फ्लाइट से हम बचते हैं। हाँ क्योंकि ये जो चीज होती ना तो ये होती स्लीप डेस्क, यहाँ कोई दम है ही नहीं अपने। अच्छा फिर जब नॉर्मल हो जाए ना तो फिर तो जो भी अपना रूटीन है चालू रख लीजिएगा। मतलब एक दिन जैसे खाने के अंदर रात के समय आलू बेसन चावल ये रात के समय में ये इसलिए बस सुबह पेट साफ हो जाए क्योंकि अपन के उस दौर से निकल चुके हैं ना तो अपन दोबारा गलती नहीं करना चाहते। और वैसे कहते हैं दूध का जला खा ली तो गैस वाली चीज से वैसे ही डर लगेगा। मतलब मैं चावल ले तो आधी मत दो सही बोलो तो आधी हो गई वो इडली सांभर में इडली नहीं जमता नहीं वो तुम्हारा जो सांभर है ना वो सब फिनिश कर देगा। तो ऐसा बात तो सही कर देगा लेकिन खाना ही नहीं है। नहीं समझ सकता हूँ 2 दिन जो आपने भुगती ना तब गाड़ी में उठना बैठना मतलब कवर भी नहीं ली जाए। अब बेड पे लेट तो गए उठा नहीं जाए बिना सहारे ना लेटा जाए ना उठा जाए। कहते ना आपके तो सारे गुनाह याद आ जाते
अरे यार ऐसी कौन सी स्थिति में फंस गए वही आज जाके चेहरे पे रोना की आ जाइए आपके आ जाइए, सही कह रहा हूँ, आ जाइए, चेहरे पे रोना की आ जाइए नहीं तो 3 दिन तो मरा हुआ मुर्दा बिल्कुल Good. I'm getting well. Yeah, getting better. एक दिन मैं आपके पास बैठूंगा सुबह से। जी जी भैया और आपको जो आते हैं ना क्लाइंट्स, हाँ उनके स्पेशल जो क्लाइंट्स हैं उनके जो है ना वीडियोस लेकर, जी। फोटो लेकर फिर आपको दिखाऊंगा। और ये बड़ा मतलब ऐसा टैलेंट है जो मतलब हर जगह नहीं होता। हर जगह नहीं होता। नहीं होता। मैंने तो अपनी दिल्ली में तो सुना ही नहीं। नहीं, मैं सच्ची में मैंने कभी सुना ही नहीं कोई पहलवान जैसा कोई। ये लोग जानबूझकर अपने घंटियों को यूं करवाते हैं। हाँ नहीं घर एक एक्सीडेंट हो जाती है और एक आप करते हो। सही बात है हाँ वही तो। बिल्कुल अच्छा इनका भी करना है जी इनका नंबर इनके किसका इनका मैं आपको बैठिएगा बैठ उठने का भी कोई स्पेशल तरीका नहीं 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 कुछ नहीं आप तो नॉर्मली तो बिल्कुल क्रॉस ओके कर सकते हैं ना। ज्यादा मत करो। अच्छा मैं तो रोटी नहीं नहीं मैं इनको